हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं स्मिता और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक मिक्स वेजिटेबल की रेसिपी। बट ये रेसिपी हम बिना ऑयल के बनाएंगे, यानी कि ये कुकिंग होने वाली है ज़ीरो ऑयल कुकिंग। बिल्कुल भी ऑयल हम यूज़ नहीं करेंगे, बट टेस्ट में और कलर में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा इसमें। और आप देख सकते हैं ये सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है। और यहाँ पर जो सब्ज़ी मैं शेयर कर रही हूँ वो ड्राई मिक्स वेजिटेबल है। होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं और आप इस फैमिली का हिस्सा बनना चाहते हैं तो प्लीज़ ये रेड बटन को ज़रूर प्रेस करें, तो चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और सब्सक्राइब होते ही बेल बटन आता है, तो इसे जब आप प्रेस करेंगे तो जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करें ये रेसिपी जो हम बिना ऑयल के रेडी करेंगे। तो ज़ीरो ऑयल मिक्स वेजिटेबल है ये। मिक्स वेजिटेबल बनाने के लिए आप कोई भी वेजिटेबल्स ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हों और जो सीज़न में हों। तो यहाँ पर मैंने कुछ गोभी ली हैं, कुछ कॉर्न्स लिए हैं, बीन्स लिए हैं, कैरेट ली हैं और इसे हम अच्छे से वॉश करके बारीक बारीक कट कर लेंगे। तो यहाँ पे बीन्स को मैं बिल्कुल बारीक बारीक कर रही हूँ और इसके अलावा जो भी वेजिटेबल्स हमारे पास है उनको भी हम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। कैरेट को भी मैंने क्यूब्स में कट किया है, मशरूम को भी स्लाइस कर लिया है और कॉलीफ्लावर को भी। तो जो भी वेजिटेबल आप ऐड करना चाहें वो इसमें ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें पीस भी ऐड करूँगी, वो मैं इसमें फ्रोज़न यूज़ करूँगी। तो यहाँ पर जो भी वेजिटेबल मैंने कट की थी उन्हें मैंने इस तरह से एक स्टीमर में ले लिया है और जिसमें जाली होता है उसके ऊपर हम इसे रखेंगे और दूसरे में पानी नीचे रहता है। तो एक कंटेनर में पानी ले लिया है। आप इसे कढ़ाई में भी स्टीम कर सकते हैं। मेरे पास ये 2 टायर स्टीमर है तो उसमें मैं कर रही हूँ। तो नीचे पानी बॉईल होगा तो इसे भी हम खाली नहीं छोड़ेंगे। अगर आप शकरकंदी बॉईल करना चाहते हैं, पोटैटो बॉईल करना चाहते हैं तो आप पानी में उसे डिप करके बॉईल कर सकते हैं साथ के साथ में। और ऊपर मैंने स्टीमर वाली ट्रे रख दी है, इसमें सारी वेजिटेबल्स हैं। और अब गैस को ऑन कर देंगे और लिड लगा के इसे कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए हम स्टीम करेंगे। स्टार्टिंग में फ्लेम को तेज़ रखें ताकि पानी में अच्छा सा बॉईल आ जाए और उसके बाद मीडियम हीट करके इसे 10 से 15 मिनट तक हम स्टीम करेंगे। और इस तरह से इसमें स्टीम बनती है तो सब्जियां बहुत अच्छे से कुक होती हैं। साथ में जो न्यूट्रिशन है वो बहुत ही कम लॉस होता है इसमें, जबकि बॉईल करने में वेजिटेबल का जितना भी न्यूट्रिशन होता है वो चला जाता है। तो आप देखेंगे 10 से 15 मिनट बाद ये काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी हैं वेजिटेबल्स। तो आप इस तरह से फोक की हेल्प से चेक कर सकते हैं। ये इसके आर पार जा रहा है तो इसका मतलब ये ऑलमोस्ट रेडी है। तो यहाँ पर इस टाइम पे गैस बंद कर देंगे और इसे इसी तरह से कवर कर लेंगे ताकि जो भी इसमें एक्स्ट्रा स्टीम है उससे सब्जियाँ और भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो यहाँ पर मैंने इसे शिफ्ट किया और नीचे जो हमने शकरकंदी रखी थी वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ और ये भी अच्छे से कुक्ड हो चुकी हैं। तो गैस बंद करने के बाद इसे मैं शिफ्ट कर दूँगी दूसरी गैस पर। और अब यहाँ पर हम तड़के की तैयारी करते हैं। तड़का रेडी करने के लिए हम एक हैवी बॉटम कढ़ाई लेंगे। तो मैंने यहाँ पर ये स्टेनलेस स्टील की कढ़ाई ली है और इसमें मैं डाल रही हूँ 1 चम्मच जीरा और जीरे को हम ड्राई रोस्ट करेंगे। तो हैवी बॉटम होने से ये जलेगा नहीं। यहाँ पे एक कटोरी में पानी और रख देंगे, साथ में 1 चम्मच। तो इसका क्या यूज़ है ये मैं आपको आगे वीडियो में बताऊँगी। और यहाँ पे आप देखेंगे कि जैसे ही कढ़ाई गर्म होती है ये जो जीरा है वो क्रैकल होने लगेगा, जैसे तेल में होता है बिल्कुल सिमिलर उसी तरह से बिल्कुल ये क्रैकर होगा, बस इसमें ऑयल नहीं है। तो यहाँ पे जैसे ही ये अच्छे से फटने लगेगा जीरा, उसके बाद हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। क्योंकि मैं इसे ड्राई बना रही हूँ तो मैं यहाँ पे टमाटो नहीं यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे मसालों में मैंने धनिया पाउडर लिया है, रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक और इसमें हम ऐड करेंगे पानी। आप इसे पहले से भी भिगो के रख सकते हैं मसाले को ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब इसको जीरे के साथ हम ऐड करेंगे पानी के साथ मिक्स करके। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी मैंने अभी कटोरी में इसमें मिक्स किया है और बाकी इसमें जो मसाला है उसमें थोड़ा सा और पानी डाल के हम इसे ऐड कर देंगे। यहाँ पर जितना पानी हमने लिया है वो हम एक साथ नहीं डालेंगे, मसाले को हल्के हल्के पानी डालकर भूनेंगे। तो यहाँ पर जिस तरह से ऑयल काम करता है
मसाले को फ्राई करने का, वो काम यहाँ पर हमारा ये पानी करेगा। तो जस्ट थोड़ा थोड़ा जितनी रिक्वायरमेंट हो उतना पानी ऐड करके आप मसाले को भूनें, क्योंकि ऑयल बहुत जल्दी वेपोराइज नहीं होता है तो वो मसाले में रहता है काफ़ी लंबे टाइम तक, इनफैक्ट खाना बनने के बाद भी। बट यहाँ पे जो हम पानी ऐड कर रहे हैं मसाले को भूनने के लिए, वो बहुत जल्दी वेपोराइज हो रहा है। तो हाथ में आप कटोरी रखें और जितना ज़रूरत हो पानी, 1 चम्मच 2 चम्मच जितना आप हैंडल कर पाएँ कढ़ाई में, उतना पानी डाल के आप इस मसाले को भूनते रहें। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ये मसाला भुन के आ रहा है, कलर भी काफ़ी अच्छा आ रहा है इसमें। तो यहाँ पे 3 से 4 मिनट के लिए हल्की आंच पे बिल्कुल इस तरह से भूनते रहना है, जब तक कि मसाले का कच्चापन दूर नहीं हो जाता और एक जो कुक मसाले का कलर होता है उस तरह से नहीं हो जाता। तो बस इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाना है और इसे चलाते जाना है। तो यही सबसे मेन इम्पॉर्टेंट स्टेप यहाँ पे है, क्योंकि वेजिटेबल हमारी ऑलरेडी फुल कुकड हैं, उनको हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है, बस हमें यहाँ पे मसाला रेडी करना है और वो भी बिना ऑयल के। तो थोड़ा ये इम्पॉर्टेंट टास्क है जिसे आप बहुत केयरफुली करें तो बहुत अच्छा मसाला रेडी हो जाता है। तो आप यहाँ पे इस प्रोसेस को देख सकते हैं कि मैं किस तरह से कर रही हूँ। मैं तभी पानी डाल रही हूँ जब मुझे रिक्वायरमेंट लग रही है, अदरवाइज़ मैं इसको ऐसे ही सूखा भून रही हूँ। तो इस तरह से मसाले का कलर भी ख़राब नहीं होगा, उसका टेस्ट भी बना रहेगा और वो अच्छे से भुन भी जाएगा। आप चाहें तो अगर मसाला भुन जाए, आपको थोड़ा सा और कुक करना चाहते हैं तो लिड लगा के भी रख सकते हैं। इस तरह से जो भाप है वो उसी में जाके गिरेगी और आपको बार बार पानी नहीं ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मसाला अच्छे से कुक हो गया है, एक बहुत अच्छी भीनी भीनी खुशबू भी आ रही है। तो अब इस टाइम हम इसमें ऐड कर देंगे ये हमारी स्टीम्ड वेजिटेबल, और ये ऑलरेडी अभी स्टीम में पक रही थी तो और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो गई हैं। और अब इसे मसाले से अच्छे से कोट कर लेंगे, जैसे नॉर्मली हम मसाले में सब्जी को कोट करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से। और ये देखिए सब्जियों का कलर भी काफ़ी अच्छा है, मसाले भी काफ़ी अच्छे से इसमें आए हैं। और मसाले यहाँ पर मैंने जस्ट बेसिक मसाले डाले हैं, क्योंकि अगर आप इस तरह से ऑयल फ्री कुकिंग कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा मसाला डालने का कोई मतलब नहीं बनता है। बट आप अगर चाहें तो आप कोई और मसाले भी इसमें ऐड कर सकते हैं, गरम मसाला, चाट मसाला, जो भी आपकी प्रेफरेंस हो और जिस तरह से आप सब्जी बनाते हो बिल्कुल उस तरह से। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला डाला है और टेस्ट के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ मिंट लीव्स। ये ड्राई मिंट लीव्स हैं और ये घर पर ही ड्राई की हुई हैं, तो ये मैं इस क्रश करके इसमें डाल रही हूँ। इससे इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। आप चाहें तो कसूरी मेथी डाल सकते हैं, वो आपकी चॉइस है कि आप इसमें क्या ऐड करते हैं। तो इस तरह से ये सब्ज़ी हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे और हल्का सा इसको कवर करके भी आप कुक कर सकते हैं ताकि एक टेक्सचर इसमें आ जाए। इसमें मैंने टमाटो नहीं डाला है, तो या तो इसमें आप लेमन जूस डाल दीजिए। मैं यहाँ पे अमचूर पाउडर थोड़ा सा डाल रही हूँ, 1/4 टीस्पून, और इसे अब अच्छे से मिक्स कर देंगे। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया ये सब्जी बनकर रेडी हुई है। नॉर्मली तो हम नहीं सोचते हैं ऑयल फ्री कुकिंग के लिए, बट अगर घर पर किसी को कोई प्रॉब्लम रहती है, डायबिटिक है या कोई और प्रॉब्लम है जिसमें ऑयल फ्री खाना खाने के लिए डॉक्टर सजेस्ट करते हैं, तो कई बार काफ़ी टेंशन हो जाती है कि बिना ऑयल के खाना कैसे बनेगा। तो यहाँ पर एज ए चैलेंज मैंने इसे लिया और ये सब्जी बहुत ही अच्छी बनकर आई है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसका कलर आया है, देखकर कोई भी नहीं इसे कहेगा कि ये बिना ऑयल के बनी है, और टेस्ट भी बहुत ही लाजवाब है इस सब्जी का। और आप कढ़ाई के बॉटम में देखें, कहीं भी ये चिपकी नहीं है सब्जी, इनफैक्ट इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर अभी भी है। और अभी जो पानी हमने लिया था, हाफ बोल था, इसमें से भी पानी बचा हुआ है। तो ये आप प्रैक्टिस से देख सकते हैं कि आप कितना पानी इसमें यूज़ करें। और जब मसाला बन जाए तो उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, वो ड्राई होना चाहिए, तभी उसका टेस्ट सब्जी में भी आएगा। तो इस तरह से ये सब्जी रेडी हो गई है। यहाँ पर मैं आपको शकरकंदी दिखा देती हूँ, ये भी काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं और प्रॉपर्ली कुक हुई हैं। इस तरह से आप एग बॉईल कर सकते हैं या फिर पोटैटो बॉईल करना है तो वो बॉईल कर सकते हैं। तो इस तरह से मल्टीटास्किंग यहाँ पे हो सकते हैं आप। तो इस तरह से ये सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है, आपसे ज़रूर ट्राई करें। और ये थोड़ी देर बाद मैं इसे सर्व कर रही हूँ, तो देख सकते हैं कितनी अच्छी इसमें से खुशबू भी आ रही है और सब्ज़ी एकदम प्रॉपर बनी। थोड़े से हरे धनिया के साथ इसे गार्निश कर लेंगे और आप चाहे आप इसे चपाती, पराठा, पूरी किसी के भी साथ सर्व करें, ये बहुत अच्छी जाती है। होप आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें
और अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें। अगर आपको ये जीरो ऑयल कुकिंग पसंद आई है और आप कोई और नई रेसिपी भी जीरो ऑयल में देखना चाहते हैं, ग्रेवी वाली कोई सब्जी, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तब तक के लिए बाय, थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग, स्टे कनेक्टेड, हैव अ नाइस डे।